हेलो यूट्यूब, आई वेलकम यू ऑल टू अ न्यू वीडियो। और आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि आज आपकी बाइक का आप टाइमिंग चेन नॉइस कैसे निकाल सकते हो, कैसे ख़त्म कर सकते हो या उसको बहुत ज़्यादा कम कर सकते हो। आई विल नॉट से कि पूरी तरीके से आपके इंजन की नॉइस चली जाएगी, बट मैं बोल रहा हूँ सब्सटैंशियली नॉइस बहुत कम हो जाएगी। बट जो तरीका मैं आपको बताने वाला हूँ उससे आपके बहुत सारे इश्यूज सॉल्व हो जाने वाले हैं। तो जैसे कि आप देख रहे हो, ये है अपना बाइक में टाइमिंग चेन टेंशनर। आपको एक 8-9 नंबर का ऐसा पाना चाहिए, देखो, और इसमें 8 नंबर की साइड का लग जाता है। उसको ऐसे हल्के हल्के हाथों से खोलो, दोनों तरफ से बराबर बराबर खोलना है। फिर उसके बाद ये हाथ से ही खुल जाएगा, ज़्यादा कुछ करना नहीं है इसमें। एंड जैसे जैसे ये खुलेगा, देखो दोनों तरफ से आराम आराम से बाहर आ जाएगा। इसको बाहर निकाल लो आप। उसके बाद मैं बताता हूँ कि आपको करना क्या है। देयर इज समथिंग वेरी डिफरेंट विच आई एम गोना टेल यू ऑल। इसमें एक चीज़ मैंने डिस्कवर करी है, जो अगर आप आपकी बाइक में करोगे तो आपको बहुत ही ज़्यादा आराम रहने वाला है। ये मैंने अपनी बाइक में किया, बहुत नॉइस कम हो गई इसमें। तो जैसे कि आप देख रहे हो, हाथ से ही खुल जाता है बहुत आराम से, बहुत मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है। तो जैसे कि आप देख सकते हो, ये है मेरा टाइमिंग चेन टेंशनर, ऑयल में डूबा हुआ। ये तो मेरा सही टाइमिंग चेन टेंशनर है। ये मैंने आपको खोल के दिखाने के लिए ही बस खोल के दिखाया है, ठीक है। बाकी मेरे पास एक और पार्ट है, ये थोड़ा ख़राब है, ये कंपनी में चेंज हुआ था। तो अगर आप इसके अंदर देख पा रहे हो, देखो स्क्रू ड्राइवर जाने की जगह है। आपको करना क्या है इसको निकालने के बाद, एक तो इसके ऊपर जो स्क्रू था उसको ओपन कर लो। उसके बाद इसे जब काउंटर क्लॉकवाइज जब आप घुमाते हो तो ये ओपन होता है, ठीक है, बाहर को जाता है। और जब आप इसको क्लॉकवाइज घुमाते हो, ठीक है, जब आप इसको क्लॉकवाइज घुमाओगे तो ये अंदर को जाएगा। तो मैंने देखो इसको क्लॉकवाइज घुमाया तो ये अंदर को चला गया, ठीक है। होता क्या है कि मैकेनिक्स क्या करते हैं, इसको क्लॉकवाइज घुमाते हैं, उसके बाद इसको इसमें ऐसे डाल के कस देते हैं। उसमें क्या चीज़ होती है ना, मैंने जो फील किया, मैंने पर्टिकुलरली ये CBZ एक्सट्रीम के लिए मैं बता रहा हूँ कि ये जितना ओपन पोजीशन पे रहता है ना, उतना ज़्यादा सही रहता है। मतलब ये मैंने एक्सट्रीम में महसूस किया। CBZ एक्सट्रीम इस पर्टिकुलर इंजन के लिए मैं बता रहा हूँ, बाकी इंजन टाइप्स का मेरे को आइडिया नहीं है, बट इसका मैं बता रहा हूँ आपको। तो इसमें क्या है ना, आप इसको पहली बात तो पूरा ओपन पोजीशन पे ले आओ। फिर होता क्या है, ये पार्ट आप जो देख रहे हो, ये पार्ट ये जो हल्का हल्का हिल रहा है, ओवर टाइम क्या होता है कि ये इस पर प्रेशर पड़ता रहता है। ये जो है ना, ये दोनों तरफ से ऐसे फैल जाता है गर्मी की वजह से। इंजन के अंदर गर्मी होती है, फैल जाता है। तो ये क्या है, 1-2 mm का ये पीछे बैठ जाता है। तो आपको क्या करना है, आपको बस प्लास लेना है और प्लास से इसको हल्का सा दबा देना है, यहाँ से दोनों साइड से। ये जो यहाँ पर इस साइड से इस साइड से ऐसे दबाना है इसको, ठीक है। जब आप इसको दबाओगे ना, तो ये क्या है ना, ये पार्ट में कुछ होगा नहीं है, फिर भी हिलना चाहिए इसे। मेक श्योर पूरी तरीके से मत दबा देना कि बिल्कुल हिले नहीं। ये जैसे जितना इसमें प्ले है उतना प्ले रहना चाहिए, एंड ये इसके अंदर पहुंच जाए बस, ठीक है। थोड़ा तो ये क्या है ना, जब इसके अंदर जाएगा तो ये थोड़ा सा और बाहर आ जाता है। अब मैं आपको बताऊंगा आपको इसको वापस कैसे डालना है। सो जो CBZ एक्सट्रीम ओनर्स है, जिनका इंजन ये वाला है, उनके लिए डालने का तरीका अलग है। मैं कुछ अलग तरीके से डालता हूँ इसे, एंड इट एलिमिनेट्स द नॉइस कम्प्लीटली विच दिस इंजन प्रोड्यूसेस, दैट इरिटेटिंग नॉइस जिससे आप सब लोग परेशान हो, वो मेरे मेथड से पूरी तरीके से चली जाती है। फर्स्ट ऑफ ऑल मेक श्योर कि ये जो प्राइकॉल वाला जो आइकन है ये यहाँ पर ऐसे आए, ठीक है। देन आपको क्या करना है, इसको ओपन पोजीशन में ही रखना है। जितना ये बाहर रह सकता है उतना बाहर वाले पोजीशन पे ही रखना है इसे। ये मैं मेरी पर्टिकुलर बाइक के लिए कर रहा हूँ ऐसे। बाकी आप चाहो तो ये चीज़ करके देख सकते हो। अगर आपकी बाइक में वर्क करता है देन इट इज़ वेल एंड गुड। वैसे मोस्टली इस इंजन के लिए, इस इंजन टाइप के लिए इसको वर्क करना चाहिए। इसको फुली ओपन पोजिशन में इसको ऐसे डालो यहाँ पे। अब देखो ये पूरा, इसके बाद ये अंदर नहीं जा रहा है, ठीक है। देखो इसमें इसके इस पोजीशन के बाद ये अंदर नहीं जाना। आपको ये नट्स लेने हैं जिससे निकाले थे आपने, और आपको ये नट्स वापस टाइट करने हैं उसमें, ठीक है। देखो और ये जो नट्स है ना,
इनको बराबर बराबर टाइट करना है। ऐसा नहीं है कि एक ये वाला पहले टाइट कर दिया फिर उसके बाद ये वाला टाइट करो, नहीं। ये प्रोसीजर से अगर कर रहे हो तो दोनों नट्स बराबर बराबर ही अंदर जाएंगे। एंड यू हैव टू मेक श्योर कि आप दोनों नट्स बराबर बराबर ही कस रहे हो। अगर नहीं करोगे तो किसी एक साइड के थ्रेड्स चले जाएंगे, ठीक है। इट इज़ वेरी क्रूशियल, ठीक है। तो देखो बस बहुत ही हल्के हल्के हाथों से इसको ऐसे ऐसे कसते रहो। एंड मैं इसको कस लेता हूँ, फिर उसके बाद आपको दिखाता हूँ इंजन नॉइस कि इसकी इंजन नॉइस कैसी है। एंड बाकी ये भी एक और चीज़ के बारे में बात कर लेते हैं कि अगर आपका ये इंजन नहीं है एंड आपको फिर भी ये प्रोसीजर अपनाना है तो आपको क्या करना है, आपको इसको लॉक पोजीशन पे लेके आना है, ठीक है। देखो इसको क्लॉकवाइज घुमाओ और ये लॉक हो गया। उसके बाद आप इसमें इसकी वो जो ये जो सील थी, ये सील लगाओ लोहे वाली, इसको लगाओ, इसको कसो, ऐसे पूरा कस डालो इनको दोनों नट्स को लगा के, ठीक है। तब तक ये कोई प्रेशर एक्सर्ट नहीं कर रहा है टाइमिंग चेन पे, ठीक है। तो ये बहुत आराम से चला जाएगा, कस जाएगा। इसको कसो, जब ये उसमें वहां पे उस पार्ट में वहां पे कस जाएगा, उसके बाद आपका काम चालू होता है। होगा क्या ना, देखो मेरी उंगली को समझो कि ये टाइमिंग चेन है और ये जो पार्ट है इसका काम होता है इसको प्रेशर देना, इसको टाइमिंग चेन को टाइट रखना। तो जब टाइमिंग चेन अंदर वॉबल करती है तो वही आवाज करती है इंजन चलने में। अब देखो जैसे मैंने इसको छोड़ा, ये अब ये प्रेशर डाल रही है इस पे, ठीक है। मैंने इसको यहाँ से रिलीज किया तो अब देखो टाइमिंग चेन इस पे प्रेशर डाल रही है, ये इस पे इसको धक्का दे रहा है पीछे को। अब क्या है, ये जितना इसको धक्का दे पाएगा ये उतना ही आगे बढ़ेगा। उसके बाद जैसे अगर मैं इस पे जोर लगा रहा हूँ उंगली से तो ये उससे ज्यादा आगे नहीं बढ़ेगा। आपको क्या करना है, जैसे ये टाइमिंग चेन है आपकी और उसके बाद आपको इसको ओपन करना है। देखो जब मैं इसको घुमा रहा हूँ तो ये बाहर को निकल रहा है, देखो बाहर को निकला ना। तो जितना ये बाहर को निकल जाए और आपको लगे कि नहीं इतना कंफर्टेबल है उतने पे इसको काउंटर क्लॉकवाइज आपको घुमाना है पेचकस को और उसके बाद अपना इंजन स्टार्ट करना है। एंड आपको देखना है कि आपके इंजन से आवाज़ कैसी आ रही है। अगर आपको लग रहा है आपके इंजन में स्मूथनेस बराबर है और आवाज़ प्रॉपर आ रही है, देन आपने ये चीज़ सही कर दी है। तो उसके बाद ये वाला स्क्रू वापस लगाना है इसमें। तो जैसे कि आप अभी देख सकते हो मैंने अभी इसको टाइट कर दिया है अच्छे से। बहुत ज़्यादा इसको टाइट नहीं करना है, हैंड टाइट ही करना है, नॉर्मल जितने में आपको लगे। इसमें कोई बहुत एकदम पूरी पहाड़ वाली ताकत नहीं लगानी है। जस्ट मेक श्योर कि यहाँ से ये लीक ना करे, स्नग टाइट करना, नहीं तो इसके थ्रेड्स खराब हो जाएंगे आपके। चलिए अब मैं आपको मेरी बाइक स्टार्ट करके दिखाता हूँ। बाइक स्टार्ट करने से पहले एक चीज़ बता दूँ, जब भी आप मेरे मेथड से आपके बाइक में ना ये टाइमिंग चेन टेंशनर ऐसे टाइट करोगे तो जस्ट मेक श्योर दैट यू पुल द चोक पे स्टार्ट करना गाड़ी, सो दैट इसका आरपीएम थोड़ा हाई रहे। देखो अभी स्टार्ट करते हैं। देखो अगर स्टार्ट करोगे तो ऐसे करेगी बाइक थोड़ा सा, है ना। ये देखो ऐसे करेगी तो डरना मत। थोड़ा सा एक्सेलरेटर हाथ में रखना। देखो एक्सेलरेटर जैसे मैंने पकड़ा हुआ है। अभी आप इंजन नॉइस सुनो, इंजन नॉइस एकदम जा चुका है। जैसे अगर आप ऐसे रखोगे थोड़ी देर तो जब तक इंजन गर्म नहीं होगा ना तब तक ये अभी बंद होती रहेगी, ठीक है। और फिर थोड़ी देर बाद ना एकदम ये पिक कर लेगी, कोई इशू नहीं है इसमें, डरने वाली बात नहीं है। जब देखो अभी ये स्टार्ट हो गई ना, अभी इसको थोड़ा सा चलने दो, ठीक है। और आप इंजन नॉइस सुन सकते हो, इंजन नॉइस कितनी प्यारी आ गई। देखो ऑलमोस्ट 3,000 के करीब पहुंच रहा है। एंड देखो इंजन नॉइस देखो, एकदम प्यारी आवाज़ है गाड़ी की, कोई फालतू की आवाज़ नहीं है। सो अभी क्या करना है, आपको चोक को नीचे कर देना। अब सुनो आवाज़। अगर इंजन ढंग से सेट है तो सुई एकदम बराबर रहेगी यहाँ पे। और अब इंजन की आवाज़ सुनो, देखो कोई नॉइस नहीं है ना। सो ऐसे आप आपकी टाइमिंग चेन को सेट कर सकते हो। आई होप आपको वीडियो पसंद आया हो। एंड अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब करो। अगर बहुत ही ज़्यादा पसंद आया हो तो प्लीज़ बेल आइकन भी दबा दो, बिकॉज़ मेरे जितने भी व्यूअर्स हैं उनमें से सिर्फ
1.8% ने सब्सक्राइब कर रखा है, बाकी ऑलमोस्ट 98.2% लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है. सो प्लीज़ कंसिडर हिटिंग दैट सब्सक्राइब बटन. थैंक यू फॉर वॉचिंग. बाय.